हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल नंदिनी की रसोई पे स्वागत है। जैसा कि हम सभी जानते हैं, अभी हमारे देश में कोरोना वायरस के केसेस लगातार बढ़ रहे हैं और साथ में बारिश का मौसम भी चल रहा है, तो इससे हमें अपने शरीर को बचा के रखना है। इसके लिए मैं आपके लिए एक काढ़ा की रेसिपी लाई हूँ। ये एक इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक है जिसको पीने से हम कोरोना वायरस और सर्दी जुकाम से बच सकते हैं। आयुष मंत्रालय ने भी काढ़ा पीने पर जोर दिया है ताकि हम सब स्वस्थ रहें और कोरोना से लड़ सकें। ये काढ़ा पीने से हमारे शरीर का इम्यून सिस्टम स्ट्रांग होता है जिससे हमारी इम्यूनिटी बढ़ती है। तो आइए काढ़ा बनाते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम सबसे पहले एक छोटा बर्तन लेते हैं। उसमें हम 2 कप पानी डालते हैं और पानी को बॉयल होने देते हैं। दोस्तों, पानी हमारा अच्छे से बॉयल हो चुका है। अब इसमें हम ऐड करेंगे अदरक। इसको मैंने ग्रेट कर लिया है ताकि इसका जूस अच्छे से पानी में मिक्स हो जाए। दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि अदरक के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, लेकिन सबसे इसका इम्पॉर्टेंट बेनिफिट है ये सर्दी जुकाम के समय हमारे शरीर में होने वाले दर्द को कम कर देता है। दोस्तों, अब हम अदरक को बॉयल होने के लिए 2 मिनट तक छोड़ देते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे तुलसी के पत्ते। इसको मैंने अच्छे से तोड़ के डाला है और इसे बॉयल होने देते हैं। चलिए दोस्तों, अब हम इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट्स डालते हैं। सबसे पहले हम डालेंगे क्रश किए हुए काली मिर्च, क्रश किए हुए लौंग, अजवाइन, क्रश किए हुए दालचीनी। दोस्तों, इलायची ऐड करने से पहले हम इसको हल्का सा क्रश कर लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे हल्दी। दोस्तों, अब हम इन सभी इंग्रेडिएंट्स को पानी में बॉयल होने के लिए छोड़ देंगे ताकि इसमें जो भी विटामिन्स और मिनरल्स है वो पानी में अच्छे से घुल जाए। अब हम इसमें ऐड करते हैं गुड़ और इसे 10 मिनट तक पकने के लिए छोड़ देते हैं ताकि गुड़ अच्छे से घुल जाए। दोस्तों, ये देखिए हमारे काढ़े का रंग बहुत ही अच्छे से उभर के आ रहा है। इसमें हमने जो भी चीज़ें मिलाई है वो सभी हमारे सेहत के लिए बहुत ही अच्छी हैं। जैसे कि हल्दी जो हमारे लंग्स को प्रोटेक्ट करता है जिससे हम सर्दी जुकाम और कोरोना वायरस से बच सकते हैं, और काली मिर्च जो हमें बीमारियों से बचाता है और हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा काढ़ा बन के रेडी हो गया है। चलिए इसे अब हम सर्व करते हैं। सो दोस्तों, हमारा इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा बिल्कुल तैयार है। इसमें हमने टेस्ट के लिए लेमन ऐड किया है। ट्राई कीजिए कि आप सब इसे डेली मॉर्निंग में पिए। डेली पीने से इन्फेक्शन आपसे दूर रहेगा और आप बिल्कुल फिट एंड हेल्दी रहेंगे। दोस्तों, इसे आप अपने घर में ट्राई कीजिए एंड मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि ये आपको कैसा लगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।